दोस्तों हाल ही में पाकिस्तान के पंजाब प्रोविंस के मियां वाले शहर में जो पाकिस्तान एयरफोर्स का MM आलम एयरबेस है, यहाँ पे एक टेरर अटैक कंडक्ट किया जाता है तरीके जिहाद पाकिस्तान नाम के ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। इस अटैक के बाद पाकिस्तान की गवर्नमेंट एजेंसी इंटर सर्विस पब्लिक रिलेशन यह क्लेम करती है कि किसी की भी जान यहाँ पे नहीं गई है और कुछ इनएक्टिव एयरक्राफ्ट को मिनिमल डैमेज हुआ है। लेकिन बाद में बहुत सारे जर्नलिस्ट रिपोर्ट करते हैं कि 14 एयरक्राफ्ट यहाँ पे डैमेज हो चुके हैं और 35 मिलिट्री की जान जा चुकी है। अगर आप तरीके जिहाद पाकिस्तान के क्लेम को माने तो वो यह बोल रहे हैं कि 40 एयरक्राफ्ट को यहाँ पे तबाह कर चुके हैं। हालांकि हम यह कह सकते हैं कि पाकिस्तान का इसमें बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। अब यह तरीके जिहाद नाम का ग्रुप क्या है? हमने तरीके तालिबान सुना है, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के बारे में सुना है। यह ग्रुप कहाँ है? तो फरवरी 2023 में यह ग्रुप बना है। यह ग्रुप काफी नया है। इनका ऑब्जेक्टिव यह है कि पाकिस्तान के अंदर इस्लामिक सिस्टम को सेटअप करेंगे आर्म जिहाद के थ्रू। काफी हद पर तहरीके तालिबान का जो ऑब्जेक्टिव है वही इनका ऑब्जेक्टिव है।